ଅନାଥର ନାଥ ପ୍ରଭୁ ଜଗନ୍ନାଥ, ସେ ଭାବର ଠାକୁର। ତେଣୁ ଲୋକେ ତାଙ୍କୁ କୁହନ୍ତି ଭାବ ବିନୋଦିଆ। ମହାପ୍ରଭୁଙ୍କ କଥାବସ୍ତୁକୁ ନେଇ ପୁରୀ ସଂସ୍କୃତି ଭବନରେ ଆୟୋଜିତ ହୋଇଯାଇଛି ନାଟକ। ମୁମ୍ବାଇର ନାଟ୍ୟ ଅନୁଷ୍ଠାନ ଭଣ୍ଡିରା ଟ୍ରି ଥିଏଟର ଗ୍ରୁପ ପକ୍ଷରୁ ଅତି ସୁନ୍ଦର ଭାବରେ ଜଗନ୍ନାଥଙ୍କ କଥା ପ୍ରଦର୍ଶିତ ହୋଇଛି। ଇନ୍ଦ୍ରଦୁମ୍ନକୁ ସ୍ୱପ୍ନାଦେଶଠାରୁ ଆରମ୍ଭ କରି ମହୋଦଧିରେ ଦାରୁ ଲାଗିବା, ଶ୍ରୀବିଗ୍ରହ ପ୍ରତିଷ୍ଠା ଏବଂ ରଥଯାତ୍ରା ଆଦିର କାହାଣୀ ଅତି ନିଖୁଣ ଭାବେ ପ୍ରଦର୍ଶିତ କରିଥିଲେ କଳାକାର। ଆନ୍ତର୍ଜାତୀୟ ଚଳଚ୍ଚିତ୍ର ପୁରସ୍କାର ପ୍ରାପ୍ତ ଧନଞ୍ଜୟ କପୁରଙ୍କ ନିର୍ଦ୍ଦେଶନା ଓ ରବି ନାରାୟଣ ରଥ ଶର୍ମାଙ୍କ କାହାଣୀକୁ ନେଇ ମୁମ୍ବାଇର କିଛି ପ୍ରତିଷ୍ଠିତ ନାଟ୍ୟକାର ଶ୍ରୀ ଜଗନ୍ନାଥ ଚେତନାର ପ୍ରଚାର କରିଛନ୍ତି, ଯାହାକୁ ଦେଖି ବିମୋହିତ ହୋଇଛନ୍ତି ଦର୍ଶକ। ୟେ ମେରି ଆତ୍ମା ସେ ଇଚ୍ଛା ଥି କି ଭଗବାନ କା ନାଟକ କା ଯୋ ପହଲା ଶୋ ହେ ପ୍ରିମିୟର ଶୋ ୟେ ପୁରୀ ମେ ହୋ ଔର ଭଗବାନ ନେ ମେରି ୟେ ଇଚ୍ଛା ୟେ ମନୋକାମନା ପୂରୀ କି ହେ। ଇସ୍ ପୃଥ୍ୱୀ ପର अगर पराब्रह्मा है तो वो आपको मालूम है कि पराब्रह्मा जो है वो भगवान के नाभि में ही है, इस अर्चा विग्रह में है। आपको मैंने तो उनको बिल्कुल महसूस किया है, ऐसा फील किया है। ये लोगों को जानना चाहिए, ये लोगों को जानना चाहिए और उनके अंदर जो ये भक्ति आएगी और उसके कारण जो उनके अंदर एक आत्मविश्वास पैदा होगा। वैसे तो मैं मुझे सच बताऊं तो क्योंकि मैं कभी उड़ीसा आई भी नहीं हूं और मुझे भगवान जगन्नाथ का तो नाम सुना ही था पहले, लेकिन इतनी डिटेल में मुझे नहीं पता था। और ये प्ले करने के बाद मुझे ये सारी जो है भगवान जगन्नाथ के बारे में सब पता चला। एंड आई रियली फील वेरी फॉर्चुनेट कि आई एम द पार्ट ऑफ दिस प्ले पोर्ट्रेइंग महारानी गुंडेचा। शायद मैंने कोशिश की अपने एक एक्टर होने के नाते जी कि मैं महारानी गुंडेचा को अपने अंदर वो एक अभिनेता के तौर पे कोशिश कर सकूं। मेरी कास्टिंग भी शायद मुझे देख के ही हुई थी। इस ड्रामा के जो डायरेक्टर हैं श्री धनंजय कपूर, उन्होंने जैसे ही मुझे देखा, एक ऐड में मेरी उनसे मुलाकात हुई थी एज एन एक्टर, तो जैसे ही मेरी उनसे मुलाकात हुई और इस नाटक के बारे में उन्होंने सोचा तो सबसे पहले उन्होंने विद्यापति कैरेक्टर ऑफर किया। बहुत ही बढ़िया। एक्चुअली मैं एक्टिंग सीख रही हूँ और ये जगन्नाथ जी की ही कृपा है कि मेरे जैसे जो एकदम उभरता हुआ कलाकार को इतना अच्छा किरदार मिला जिसमें काफ़ी वेरिएशंस थे। छोटा सा था लेकिन वेरिएशंस काफ़ी थे। और सबसे जगन्नाथ जी ने जो माध्यम बनाया है उनकी तो मैं ऋणी हूँ, जो है मिस्टर धनंजय कपूर। जय भगवान जगन्नाथ। जो नेशनल प्रोस्पेक्टिव बाद इंटरनेशनल प्रोस्पेक्टिव स्वतंत्रता रही केवल सीमित रही ओडिशा भितर एवं से कहीदेपी चाहिए जे पश्चिम पार्श्व भारत पश्चिम पाखु लोक से माने आसी जे जणदेपी चाहते जे यह ସର୍ବଜନ ଏବଂ ପୁରୁଷୋତ୍ତମ ପତିତ ପାବନଙ୍କର ପ୍ରାଧାନ୍ୟ ସବୁ ଜାଗାରେ ରହିଛି, ରହିବା ଲୋକମାନେ ଜାଣିବା ଦରକାର। ସାତ ବର୍ଷ ତଳୁ ଶ୍ରୀ ଜଗନ୍ନାଥଙ୍କ ପ୍ରେମ ନିର୍ଦ୍ଦେଶକ ଧନଞ୍ଜୟଙ୍କୁ ପାଗଳ କରିଥିଲା। ଭଗବାନ ଜଗନ୍ନାଥଙ୍କ ମହିମାକୁ ଶ୍ରୀକ୍ଷେତ୍ର ମାଟିରେ ପରିବେଷିତ କରିବା ପାଇଁ ସେ ପ୍ରୟାସ ଆରମ୍ଭ କରିଥିଲେ, ଯାହା ଏବେ ସଫଳ ହୋଇଛି। ଦଶ ଜଣ କଳାକାରଙ୍କ ଦ୍ୱାରା ପରିବେଷିତ ଏହି ନାଟକକୁ ରାଷ୍ଟ୍ରୀୟ ଭାଷା ହିନ୍ଦୀରେ ଉପସ୍ଥାପନ କରାଯାଇଥିଲା। ଏହି ନାଟକ ପାଇଁ ଆମିଷ ଛାଡ଼ିବା ସହ ହବିଷରତ କରିଥିବା କହିଛନ୍ତି ଧନଞ୍ଜୟ କପୁର। ସେପଟେ ମହାପ୍ରଭୁଙ୍କ ପୌରାଣିକ କଥାକୁ ଦର୍ଶକଙ୍କ ଆଗରେ ରଖି ବେଶ୍ ଖୁସି ଥିବା କହିଛନ୍ତି କଳାକାର, ଆଉ କଳାକାରଙ୍କ ଅଭିନୟରେ ମଧ୍ୟ ବିମୋହିତ ହୋଇଛନ୍ତି ଦର୍ଶକ। ସ୍ପେଶିଆଲି ଆମକୁ ବହୁତ ଭଲ ଲାଗେ ଆମ ଜଗନ୍ନାଥ ସଂସ୍କୃତିର ବାହାରେ କେତେ ପ୍ରକାର ପ୍ରକାର ଲୋକମାନେ କେତେ ଫିଲିଙ୍ଗସ ହାର୍ଟଲି ଯେଉଁ ପ୍ରକାର କଲେ ସେଟା ଆମ ପାଇଁ ଗୋଟେ ବଡ଼ ପ୍ରାଉଡ଼, ଆମ ଓଡ଼ିଶା ଲୋକମାନଙ୍କ ପାଇଁ ପୁଣି ଦ୍ୟାଟ୍ ଟୁ ହିନ୍ଦୀ ଭାଷା ସେଟା ବହୁତ ଦରକାର, ଯେଉଁଟାକି ବାହାରେ ବି ସେଟାର ସେ ଅନୁସାରେ ହେବା ଦରକାର ଏ ପ୍ରକାର ଡ୍ରାମାଟାଇଜ। ଦେଖନ୍ତୁ ଅତ୍ୟନ୍ତ ଚମତ୍କାର ଭାବରେ ଧନଞ୍ଜୟ କପୁର ଏବଂ ତାଙ୍କର ଗ୍ରୁପ ଜଗନ୍ନାଥଙ୍କ ଉପରେ ଜଗନ୍ନାଥଙ୍କର ଉତ୍ପତ୍ତି ଉପରେ ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ଭାବରେ ଗୋଟେ ଚମତ୍କାର ନାଟକ ପ୍ରଦର୍ଶନ କଲେ ନିଶ୍ଚିତ ଭାବରେ ଜଗନ୍ନାଥ ସଂସ୍କୃତିର ଜଗନ୍ନାଥ ବିଚାରର ଚାରିଆଡ଼େ ପ୍ରସାରିତ ହେବା ପାଇଁ ଇଏ ରାସ୍ତା ଦେଖାଇବ। ବହୁତ ଖୁସି ମୁଁ ଅନୁଭବ କଲି। ମୁଁ ପ୍ରଥମ ଥର ପାଇଁ ଦେଖିଲି ଯେ ମହାପ୍ରଭୁଙ୍କର ଏଇଭଳିଆ ଭାବରେ ଚିତ୍ରଣ କରି ଯେଉଁଭଳିଆ ଧନଞ୍ଜୟ କପୁର ମହାପ୍ରଭୁଙ୍କର ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ବିବରଣୀ ଦେଲେ ତାହା ଦେଖି ମୋତେ ବହୁତ ଖୁସି ଅନୁଭବ କଲି ଏବଂ ମୁଁ ଆଗାମୀ ଦିନରେ ତାଙ୍କୁ ମଧ୍ୟ ଡକି ଆମର ସମସ୍ତ ସେବାୟତ ସମାଜକୁ ଦେଖିବା ପାଇଁ ମଧ୍ୟ ମନରେ ରଖିଛି। ଯେଉଁମାନେ ମହାରାଷ୍ଟ୍ର ଆସି ପୁଣି ଆମ ପୁରୀ
तीर्थक्षेत्र सेठी एत सुंदर भाव लीला प्रदर्शन कर जगन्नाथ इंद्रदून नगर मुझे आई देखी अभिभूत हो पारे जीत मुझे देख ली बर्तमान बसिकी जमी इच्छा हो सबुटा देखती देखिपर बाकी नौटा हो सरला बड़ ये बड़ ड्रामाटा कि ड्रामा तो प्रथम देखुची मुझे निश्चित जितिय क्षेत्र में जगन्नाथ महिमा तो विश्व ब्रह्मांडर किंतु एटा लोकों हृदय भितर को किभली प्रवेश कर चेतनाटा एवं तार ऊपर से सुंदर संलाप मत अभिभूत कला एवं नाट्यकार को धन्यवाद। मैंने धनंजय को बहुत मैं करीब से जानता हूँ, बचपन से जानता हूँ। तो जब वो आज से दो एक साल पहले उसने बोला कि मैं एक नाटक करने वाले जगन्नाथ जी पे, तो मुझे लगा ये क्या कर रहा है, इसको कोई वेब सीरीज बनाना चाहिए, कुछ अलग मसाला फिल्म बनाना चाहिए, ये फिल्म मेकर अभी ये नए जनरे में क्यों आ रहा है, तो मेरा पहला सवाल ये था। मुझे लगा कि ये कैसे करेगा, पैसे भी नहीं, कोई कैपिटल नहीं। तो आहिस्ते आहिस्ते इसने लॉकडाउन में ही किया, सब कुछ किया, मेरे साथ रहा एक महीने यहाँ पर भुवनेश्वर में, बहुत सारा अपने स्टोरी को रिफाइन किया इसने। भगवान जगन्नाथ कथा केवल श्रीक्षेत्र नुहे समग्र भूखंड प्रदर्शित हेले महाप्रभु महिमार सठिक प्रचार हो पारंता। पुरी वीडियो जर्नलिस्ट सनातन आलोक आशुतोष अर्गस न्यूज़।